हरे भरे खेत में चिघिया और मुर्गी रहती थीं। चिघिया हल्की फुल्की और चंचल थी, जबकि मुर्गी भारी भरकम और शांत स्वभाव की थी। दोनों में गहरी दोस्ती थी। चिया आसमान में उड़ती और खेतों में नए नए बीज खोजती। मुर्गी जमीन पर धीरे धीरे चलकर भोजन ढूंढती। एक दिन चिया को खेत में कुछ चमकदार दाने दिखे। उसने सोचा, ये दाने मुर्गी को बहुत पसंद आएंगे। चिया तुरंत मुर्गी के पास आई और बोली, मुर्गी बहन, चलो, मैंने एक जगह बहुत स्वादिष्ट दाने देखे हैं। मुर्गी बोली, पर मैं उड़ नहीं सकती। चिया मुस्कुराई और बोली, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे साथ चलूंगी, हम धीरे धीरे पहुंच जाएंगे। दोनों साथ चल पड़ी। रास्ता लंबा था, लेकिन दोनों बातें करती रहीं। चिया ने अपने उड़ने के अनुभव सुनाए और मुर्गी ने अपने बच्चों की कहानियां। अंत में वे उस जगह पहुंची। मुर्गी ने दाने खाए और खुश होकर बोली, तुम्हारी दोस्ती सबसे अनमोल है चिया बहन। चिया बोली, सच्ची दोस्ती में एक दूसरे का साथ देना ही सबसे बड़ा उपहार होता है। उस दिन के बाद दोनों हर रोज साथ घूमती, बातें करती और एक दूसरे की मदद करती। उनकी दोस्ती खेत के सारे जानवरों के लिए मिसाल बन गई। सीख, सच्ची दोस्ती आकार, रूप या ताकत नहीं देखती, वह समझ, साथ और विश्वास पर टिकती है।